अगर पुरानी खांसी है तो उसका इलाज अलग है, नई खांसी है तो उसका इलाज अलग है। अगर नई खांसी है तो पीपले हमारे किचन में गरम मसालों में होती हैं, वो थोड़ा सा पाउडर बना लीजिए और एक चुटकी सुबह एक चुटकी शाम खाएं गर्म पानी से। तो अगर अभी की खांसी है तो रुक जाएगी इंशाल्लाह, 1-2 दिन में ही फ़ायदा मुमकिन है। अगर बहुत पुरानी खांसी है तो आप इसका मुआयना भी करा सकते हैं कि कहीं टीबी तो नहीं है। और घरेलू नुस्खे के तौर पर आप उन्नाब, अलसी और सपिस्तान, ये 3 चीज़ें पाउडर बनाएं हम वज़न लेकर, और 1 चम्मच सुबह निहार में गर्म पानी या चाय के साथ 1 चम्मच रात को खिलाया करें। और बहुत ज़्यादा अगर ज़्यादा परेशानी है तो इसमें हम वज़न खसखस भी मिला सकते हैं, तो ये नुस्खा और भी ज़्यादा कामयाबी से काम करता है। ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।